हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज से हम बात करेंगे Realme 14 Pro 5G एंड 14 Pro Plus 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सॉल्व साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड इशू है, प्रॉब्लम्स है, जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, तो आप इसे कैसे ठीक करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिया जाता है वाइब्रेट ऑन रिंग का। तो आप इसे ऑन करके इसे यूज़ कर सकते हैं। इससे होता क्या है कि आप जैसे इसे ऑन करेंगे तो आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन से आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। एंड यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा वॉल्यूम्स को, मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन एंड अलार्म वॉल्यूम को। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन से नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। तो कैसे स्टेप से आप जैसी सेटिंग्स करेंगे तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम ठीक हो जाएंगी। तो कैसे बता चुका हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।